And petrol prices have supported this online as well. Nobody can afford to go anywhere. It's tough. How ho gaya? How do you go anywhere? It's crazy. Plus, it's absolutely a new journey because we're getting people in and then looking at all accessibility and things like that. Here we need to look at only one type of accessibility online. Otherwise it's always Correct, correct. get minimum people. Now at least the world has become closer. Hello everyone. My name is Aditya Joshi and I'll be serving as the moderator for this event. I hope you can hear me perfectly well. Yeah, we can hear you. Right. Now, we are here for a session with the National Center of Promotion of Employment for Disabled People. And we are here in this evening on a lecture on social entrepreneurship, concept and opportunities with Ms. Tilakam Rajendran and Mr. Suraj PA. The center is a cross-disability nonprofit organization working with a range of stakeholders to advocate for the rights of persons with disability, along with encouraging their employment, increasing public awareness, creating and disseminating knowledge, information and opportunities, and working towards easy and convenient access to all public places, products, services, and technologies. So without further ado, let's get to the session with an introduction of the speakers. Ms. Tilakam Rajendran has been working in the disability sector for the past 30 years, starting her career as a special educator in AADI, which is an NGO, and later as the managing director of Arunib, an initiative of the National Trust under MSJE Promoting Livelihoods. She has created path-breaking models for over 250 producer groups with disabilities across the country through design innovation, market intelligence, and monitoring support to be seen as artisans and entrepreneurs with disabilities. She was an Unreasonable Fellow 2011 Boulder, Colorado for Arunib's work chosen to be one of the best social enterprise and also as the most innovative projects in the world in 2013 by Zero Project Vienna. This strong quest to empower all persons with disabilities drove Mrs. Tilakam and her husband, K.V. Rajendran, to create a social enterprise alliance to promote abilities and rehabilitation, LLB. In 2015, and also the launch of NADAR, which stands for Network for Entrepreneurs with Disability for Assistance and Rehabilitation, the first ever business network for entrepreneurs with disability on 1st June 2019. ADPAR builds entrepreneurial capabilities and creates opportunities to have equal access to economic empowerment, social inclusion, and rehabilitation, while NADAR works to strengthen the entrepreneurial ecosystem for entrepreneurs with disabilities across India to conduct and grow their business. She has been a recipient of NCEDP Shell Helen Keller Award in 2011 and has also been awarded as Woman Entrepreneur Achiever by DMA in 2018. In 2021, ADPAR was also awarded as a role model organization by NCPEDP Mindtree Helen Keller, along with two of NADAR members who were chosen as role model entrepreneurs. Now, coming to our next guest of the evening, Mr. Suraj P.A. Originally from Kerala, Mr. Suraj P.A. is now based in Delhi. Mr. Suraj met with a car accident in 2012, which left him with a... need to go a little bit slowly. They're going extremely fast at reading this review of these important people so fast. I got only 60% of what Tilakam has all done. I'm so sorry. Slowly, please. Otherwise, there's no use, I'll just stop and you can just carry on. Right. I can't teach you. You're going very, very fast. If you just say, NADA and blah, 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 it takes me some time to catch up with you. Just take it easy. No hush. No rap. No rap. I'm so sorry for that. Should I repeat the introduction slowly? You're on mute, sir. I think it's okay, but please don't continue in the same speed. Sure, sure. Thank you. Right. Now, moving on to our next speaker of the evening, Mr. Suraj P.A. Originally from Kerala,
Mr. Suraj PA, is now based in Delhi. Mr. Suraj met with a car accident in 2012, which left him with a spinal injury and hip ball fracture. He's 90% paraplegic and has been a wheelchair user ever since. He's a commerce graduate and holds several diplomas as he was fond of gaining knowledge from different courses. He's the founder of EcoMode, a social entrepreneurship organization put up with our intention to promote and sell the products manufactured by disabled people and the society for their livelihood. In addition to self-empowerment, he has also provided free vocational training. Sorry, Aditya, just go slowly. It's okay. You don't have to pause for me. I'm fine. All right. You're confusing yourself now. Sure. In addition to self-employment, he has also provided free vocational training for over 2,000 people with disabilities. He is also the General Secretary of the Voice of Disabled, an organization that works for the rights of persons with disabilities in Kerala. He's a member of NEDA, an LLP organization that works for a network of entrepreneurs with disabilities to empower them to conduct and grow their respective businesses. He has received an award for the Differently Abled Social Entrepreneur of the Year 2021 from DRISA Mumbai. With that, I think we can finally start the session. We can start the session by Ms. Tilaka Rajendra. Ma'am, please. All of you, can you hear me? All of you? Yes. Yeah, because I'm having a little health issues with my breathing. So I may go a little low on my voice. So please bear with me. If you're not able to hear, just put in a hand so that I can raise my voice. And so thank you so much and for inviting us, me and Suraj, Soumya, his wife, my colleague, Moin. So all of us are joined here for this very, very important session which NCPDP and Delhi University College is hosting, and the topic today being social entrepreneurship, the concepts, the opportunity. I think I have very little in the outside world, but still I would like to share our small experiences in the disability sector, how we are talking about social entrepreneurism, I would say, and how it can go a long way in looking at creating more and more opportunities for everyone who would like to look at it. So I will start with a small presentation. And so I understand that the most of the participants here are from the research. Can you see my presentation, please? Please share with me whether it is visible. Yes, ma'am, we can see it. So, is it visible? Yes, ma'am. Yeah. So I'll just increase my volume. I think it's audible, no? You can hear, right? Is it very low? You're audible, ma'am. Just 1 second, I'm connecting to a speaker also.
my audible better? Hello? Yes. Hello? My voice is still breaking. Hello, am I audible? मैम आपकी आवाज कट रही है. हेलो, अभी आ रही है? बिल्कुल मैम, बिल्कुल अस्पष्टता के साथ आ रही. धन्यवाद. स्लाइड भी आ रही है हमारी? जी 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 जी. थैंक यू सो मच एंड सॉरी फॉर दिस ब्रेक बिकॉज आई एम रियली स्ट्रगलिंग विद माय लिटिल बिट ऑफ प्रॉब्लम. सो आई अंडरस्टैंड यहाँ पे बहुत सारे लोग रिसर्च स्टूडेंट्स हैं और आज का टॉपिक सोशल एंटरप्रेन्योरशिप है और इसके कॉन्सेप्ट और अपॉर्चुनिटी के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं आज. सो आई विल मिक्स हिंदी एंड इंग्लिश अ लिटिल बिट सो दैट आसान हो जाएगा आप लोगों को समझने में. बिल्कुल मैम, और भाषा ऐसी होनी चाहिए जो आत्मा के साथ जुड़ी हो, और भाषा जो है वो संवाद स्थापित वैसी होनी चाहिए ताकि आत्मीयता हो, और भाषा के आधार पर व्यक्ति की मंथन और समझ विकसित होती है, ऐसी मेरी मान्यता है. जी, लेकिन हमारा जो पावर पॉइंट है वो थोड़ा सा अंग्रेजी में है तो मैं उसको मिक्स करके दोनों को बोलूंगी कि कैसे हम हिंदी और अंग्रेजी को समझा पाए. तो हम जो टॉपिक है जो सोशल एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर बात कर रहे हैं, ये आपको सबको पता है कि बिजनेस से संबंधित है और इसमें एक वर्ड जुड़ा है सोशल. तो कौन है, हु इज अ सोशल एंटरप्रेन्योर और उसको पहचान कैसे सकते हैं? तो हमारी एक बहुत, आपने हमारी जब इंट्रोडक्शन में एक शब्द सुना होगा कि हम एक इंस्टीट्यूट में गए थे, उसका नाम था अनरीजनेबल इंस्टीट्यूट. तो वहाँ पे मैंने वहाँ एक ये जो पैरा लिखा है मैंने जॉर्ज बर्नार्ड शॉ का कि द रीजनेबल मैन अडैप्ट्स हिमसेल्फ टू द वर्ल्ड. जो रीजनेबल हैं वो आम आदमी जो है वो वर्ल्ड जैसे चलता है उसको अडैप्ट कर लेते हैं. द अनरीजनेबल वन परसिस्ट इन ट्राइंग टू अडैप्ट द वर्ल्ड टू हिमसेल्फ. जो अनरीजनेबल हैं, जो अब हिंदी का शब्द आप ही मुझे बताएं, जो भी बता सके, कि जो आम नहीं है, जो अलग हट के सोचते हैं, they always persist in trying to adapt the world to himself and therefore all progress depends on the unreasonable man. ऐसे कहते हैं, unreasonable man हो या woman हो, I think the social entrepreneur is defined by being unreasonable. कि जो चल रहा है उसे वो अडाप्ट नहीं करते हैं, वो हमेशा सोचते हैं कि क्या हम हटके कर सकते हैं, क्या इस प्रॉब्लम का कोई सोल्यूशन है. तो हम कैसे उनको इस दुनिया में, इतनी बड़ी दुनिया में, हाउ डू वी आइडेंटिफाई अ सोशल एंटरप्रेन्योर. सो व्हेनेवर वी सी अ अनरीजनेबल पर्सन, आई थिंक वी कैन डिफाइन दैट मे बी ही इज अ सोशल एंटरप्रेन्योर. सो हाउ डू वी अंडरस्टैंड दिस सब्जेक्ट? और मेरा कहने का मतलब ये हमेशा मानना है कि सोशल एंटरप्रेन्योरशिप इज द ग्रोथ ड्राइवर फॉर सस्टेनेंस. आप इस स्लाइड में यू कैन सी टू ऑफ माय वेरी डियर एंटरप्रेन्योर्स सुंदर एंड श्रीराम, द ट्विंस, एंड दे हैव दिस बिजनेस ऑफ रनिंग डिस्पोजेबल इको कटलरी. वो लीफ वेयर, पत्ते से वो कटलरी बनाते हैं, पेपर प्लेट्स, कटोरी और हर तरीके का जो कटलरी होता है वो बनाते हैं, एंड उनका एक बहुत अच्छा बिजनेस है. सो मैं ये सवाल हमेशा पूछती हूँ कि पर्सन विद डिसेबिलिटी का क्वालिटी ऑफ लाइफ, हु डिफाइंस द क्वालिटी ऑफ लाइफ फॉर अ पर्सन विद डिसेबिलिटी? हम करते हैं, आप करते हैं, या हम सब करते हैं, या द पर्सन हिमसेल्फ? तो यहाँ पे आपने देखा कि मैं तो कहूँगी कि ये सोशल एंटरप्रेन्योर है, ये खुद से सिर्फ नहीं लड़ रहे हैं, ये अपना एक आम प्रॉब्लम की जो प्लास्टिक के कटलरी है, हम लोग सब उससे आदि हैं. वी आर ऑल यूज टू यू नो कटलरीज विच आर मेड फ्रॉम प्लास्टिक और नॉट इको फ्रेंडली, एंड हियर आर टू जेंटलमैन हु ट्राई टू सॉल्व दैट प्रॉब्लम बाय क्रिएटिंग डिस्पोजेबल इको
cutlery. So also there are number of men, and I'm very proud to say that I was always surrounded by very unreasonable men and women, and who were my students, who are now entrepreneurs, or who are my colleagues who have started many across the country organizations who are solving big problems in the disability sector. So mere jo slides hai, my presentation would be a fusion of talking about the general social entrepreneurship space and how disability sector has trying to solve those issues or take up those challenges in the unknowingly, I would say, or knowingly, but trying to take on a value-based issue and try to solve it. So here you can say that this gentleman you see on your right, on your left, 2000, he was my student who went and who was taught block printing in our institute where I was working. And he was told to start his own business. When he turned around us and he said, how can I start something which I don't even know how the market is and how it will be. And he went on a bhook hartal, and his mother called up and he says, what did you do? He's not wanting to eat and he wants to do something different. And he himself found a possibility of starting something. He went to a nearest shopkeeper and wahan pe jaake unhone dukan wale se jagah manga aur apne wheelchair ke tray mein hi unhone dukan shuru kar diya. Ye 2000 ki baat hai aur wahan pe unhone permission leke with small products like cosmetics and bindi and all that, he started his own shop. And then of course he came to us and says ki humne to shuru kar diya, ab aap hame इसके ऊपर कुछ ढांचा बना के दीजिए, कुछ डब्बे बना के दीजिए, सो दैट आई कैन प्रोटेक्ट माय प्रोडक्ट्स फ्रॉम काउ एंड अदर पीपल पिकिंग इट अप. सो हियर वाज अ जेंटलमैन विद सेरेब्रल पाल्सी विद लिमिटेड स्पीच एंड मोबिलिटी. ही टुक ऑन अ जर्नी ऑन हिज ओन और ही सॉल्वड हिज ओन वे ऑफ क्रिएटिंग अ लाइवलीहुड फॉर हिमसेल्फ विच इवन टूडे. वहां से उन्होंने शुरुआत की, लेकिन उनको मैं अपना गुरु मानती हूँ क्योंकि उन्होंने हम जैसे रिहैब प्रोफेशनल्स को रास्ता दिखाया. इट वॉज लाइक अ आई ओपनर फॉर अस दैट सोल्यूशंस फॉर एंटरप्रेन्योरशिप सेल्फ एम्प्लॉयमेंट वॉज नॉट फुली अलाइन विद ऑर्गेनाइजेशन गोल्स. वी नीड टू गो आउट एंड फाइंड अपॉर्चुनिटीज. वी नीड टू गो आउट एंड सी वॉट opportunities are available or we can get for our members or for anybody to take on in the community. So that's how the journey started, and then we started approaching colleges like you and institutions and education institutions. And I'll be proud to say that those days when we approached colleges for their own need for outsourcing, उस टाइम पे फोन बूथ हुआ करती थी और स्टेशनरी शॉप या कैंटीन एंड डॉक्यूमेंटेशन सेंटर्स एंड सम कॉलेजेस ओपन्ड अप एंड सम स्कूल्स ओपन्ड अप. सो दीनदयाल उपाध्याय कॉलेज में आज भी हमारे स्टूडेंट हैं और गार्गी कॉलेज में है, LSR में है. तो सब के छोटे छोटे डॉक्यूमेंटेशन सेंटर सब चल रहे हैं आज भी. एंड सेम विथ राजू जो आज 2020 चल रहा है और इनके सलवान पब्लिक स्कूल में इन्होंने जगह दिया और इनका डॉक्यूमेंटेशन बहुत अच्छे से फोटोकॉपिंग यूनिट अंदर में चल रहा है. सो द जर्नी इज अबाउट सस्टेनेबिलिटी. द जर्नी इज अबाउट हाउ वी क्रिएट एंटरप्राइजेस और लुकिंग एट द बोथ द इंडिविजुअल एंड द सोसाइटल रिक्वायरमेंट एंड देन वी क्रिएट अ लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटी. सो सब many of you must have gone through a lot of lectures all these days where we talk about the challenges in the sector. To ye kuch matlab hatke nahi hai. Employment is also equally very very challenging, and we all know most of the reasons being many things which are existing from the past, which are taking time to convert, which are taking time to become accessible. So it's the same issues which one deals with day in and out, whether it is open employment or self-employment. And so
क्या होता क्या है, लार्ज नंबर ऑफ पीपल आर स्टिल लेफ्ट बिहाइंड, वेदर दे आर इन द रूरल प्लेसेस और बिकॉज ऑफ डिसेबिलिटी इशू और एक्सेसिबल इशू और मेनी थिंग्स, कि हम एक छोटा चंक के लिए ही हम अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर पा रहे हैं या उनको एक जिंदगी दे पा रहे हैं. इफ आई इफ यू आस्क मी, देयर आर लार्ज स्टिल यू नो लेफ्ट बिहाइंड एंड दैट इज वेयर यू नो द चैलेंज इज टू, एक तो जो पॉसिबल है उनको मुमकिन करना, और वो मुमकिन करने के लिए हमें कौन कौन संस्थाओं से बात करनी पड़ती है जस्ट टू चेंज माइंडसेट्स, और बहुत सारे चीज़ें जो फिजिकल स्ट्रक्चरल चेंजेस करनी पड़ती है. सो द बिलीफ एंड प्रैक्टिसेस एंड ऑल दैट, सो दैट्स व्हाट एटपार टुक इट एज अ चैलेंज एंड वी सेड कि ओके वी विल एड्रेस दोज एरियाज विच आर स्टिल नॉट एड्रेस्ड एंड दोज आर economic empowerment, social inclusion and rehabilitation through entrepreneurship. So entrepreneurship, I have seen in my experience a sustainable outcome for the people whom I have worked with, as you saw examples which I just showed you. So that's how we have taken small steps, but it is both ways. We need to prepare our people. So the what are the problems? You know, people with developmental disabilities or low literacy levels, छोटे छोटे व्यापार में हैं, उद्यम में हैं, lack credit worthiness, हमेशा हम कहते हैं bank loan नहीं देती है, how to run enterprise नहीं मालूम है, वो उसको skill ही माना नहीं जाता. Entrepreneurship आज के तौर पे hard skill को hard skill मानते हैं. Mobile repairing is a skill, beautician is a skill. But entrepreneurship is not a skill. So that those are things which still needs to change, because teaching entrepreneurship or getting trained in entrepreneurship development is a skill we all need to go through to learn when we are in this space. Similarly, government ke roj roj naye naye schemes bante hain, naye naye, kabhi Atmanirbhar, kabhi stand up, kabhi startup, abhi local vocal, bahut sare schemes hain. Ab ye sab kya hai? स्वनिधि क्या है, कितने लोगों को ये सब की जानकारी है, उद्यम रजिस्ट्रेशन क्या है, उद्यम रजिस्ट्रेशन ऐसे कुछ होता भी है क्या? तो हम एज ए डिसेबिलिटी सेक्टर में हम पर्सन्स विद डिसेबिलिटी की एक ही आइडेंटिटी या पहचान देते हैं, वो है डिसेबिलिटी कार्ड. हमारा पहचान है हमारा डिसेबिलिटी कार्ड. हम ना आर्टिजन है, हम ना एंटरप्रेन्योर है, हम ना आर्टिस्ट है, तो बहुत सारे चीज हमारी पहचान ही नहीं है. हम इतने सारे लोग बिजनेस करते हैं तो हमें उद्यमी भी नहीं कहा जाता. तो समथिंग समवेयर इज मिसिंग, यू नो वी आर ऑल दैट इनविजिबल कंट्रीब्यूटर्स. और बहुत सारे लोगों को शर्म भी आता है कि वो इतना बड़ा बिल्डिंग है, यहाँ पे हमारा भी कुछ फैसिलिटी होगा, हम भी यहाँ जाकर ये फैसिलिटी ले सकते हैं. तो जैसे हम NSIC जो है नेशनल स्मॉल इंडस्ट्री कॉरपोरेशन, जो MSME के तहत काम करती है फॉर स्मॉल मीडियम माइक्रो बिजनेस लोगों के लिए, और उसमें वो ट्रेनिंग देते हैं एंटरप्रेन्योरशिप की. तो हमने उनसे संपर्क किया और उनकी जो ट्रेनिंग है वो हम अपने लोगों तक पहुंचाते हैं. पहले शुरुआत में हमने उनकी कैंपस में ही ट्रेनिंग किया, लेकिन जब भी मैं ट्रेनिंग में पूछती हूँ क्या यहाँ पे कभी आए हो, इस बिल्डिंग में कभी आपने पांव रखा है, तो ना का जवाब आता है. किसी को पता भी नहीं है कि ऐसे भी कोई इंस्टीट्यूट है जहाँ पे हम उद्यम कैसे चलाना है या उसके कैसे बैंक लोन लेना है, जो आम एंटरप्रेनर को अवेलेबल है, जो उनको सब जो भी बिजनेस करते हैं वो सीधे चले जाते हैं और NSIC में सारा फैसिलिटी लेते हैं. लेकिन हमारे जितने भी सहभागी हैं उनको ये जानकारी नहीं है, उपलब्ध नहीं है. जो NGO काम करती हैं वो अभी भी थोड़ा बहुत रिहैब मॉडल्स हैं कि हम कैसे प्रोडक्शन करें, हम कैसे उनको बिजी रखें, हम कैसे वो बिजनेस को आगे करने के लिए, या वो बिजनेस मार्केट लिंक्ड है क्या. लेकिन ये सारे हमारे जो NGOs हैं, एक तरह से मैं उनको सोशल एंटरप्रेनर्स ही मानती हूँ. क्यों? क्योंकि वो हर चीज कर रहे हैं, बिजनेस चला रहे हैं, ट्रेनिंग दे रहे हैं और एंटरप्राइज में भी है, लेकिन कहीं ना कहीं वो कनेक्शन नहीं बन रहा.
तो दे कैन बी मेजर एनेबलर्स इन बिल्डिंग सस्टेनेबल एंटरप्राइजेस. ये सारे जितने तस्वीर देख रहे हैं ये सब मेरे हमारे स्टूडेंट रहे हैं. कोई आर्टिस्ट है आप देख रहे हो, बट जैसे पुष्कला हैं वो आज भी एक आर्टिस्ट की जर्नी से शुरू किए. जब हमारा उनके साथ अरुणिम में मुलाकात हुआ, मल्टीपल डिसेबिलिटी के चैलेंज हैं और फिर भी देशी यू नो एक्सट्रीमली यू नो ब्यूटिफुल आर्टिस्ट आई वुड से हु डज मधुबनी पेंटिंग्स. एंड ऑल वी डिड वॉज टू गिव हर टेक्नोलॉजी विच इज़ अ मशीन विच कन्वर्ट्स पेंटिंग्स इन टू प्रोडक्ट्स. एंड वो मशीन के साथ उन्होंने मग्स टी शर्ट्स कई सारे प्रोडक्ट दिलाए और उसके बाद उन्होंने अब आर्ट टीचर का भी काम कर रही हैं चेन्नई में. सो द जर्नी हैज टू मूव ऑन फ्रॉम वन स्किल टू फ्लावरिंग इन टू आइदर एन एंटरप्रेन्योरियल मॉडल और टू बिकम अ गेट ऑन टू एनी जॉब विच यू नो is suitable for the employment. Similarly, you can see Imtiaz Kachvi ji, jo apne problem, niji problem ko leke, unke gaon mein, matlab, unko rank ke jana padta tha bus stop. To unhone apne aap ye gaadi banai, ek hand, you know, driven, jo foldable hain. और ये गली गली में घुस जाती हैं, ट्रेन के बीच में घुस जाती हैं, गांधीनगर जैसे गली में काम करती हैं और जब नहीं चाहिए ये फोल्ड करके गाड़ी में रख लेते हैं. तो इतना अच्छा एक पोर्टेबल मोबिलिटी का एक इनोवेशन किया, इनको अवार्ड भी मिला. लेकिन मैं कहूँगी कि आज भी ये एंटरप्रेन्योरियल वेंचर निकल के बाहर नहीं आ रहा है, लोगों तक पहुँचा नहीं है क्योंकि पूंजी की कमी है. तो ही आई वुड से मेनी ऑफ देम, यू कैन सी सैम हियर हु स्टार्टेड विथ यू नो ई वेस्ट, कंप्यूटर्स की रिफर्बिशिंग करती हैं. माइक्रोसॉफ्ट ने इनको पहला एजेंट बनाया था इंडिया में और ही यू नो रीफर्बिशेस ओल्ड कंप्यूटर्स एंड रीसेल्स इट इन द कम्युनिटी. और यहाँ पे दीपक हैं जो इनका बहुत अच्छा एक एक्सपीरियंस रहा. जब ये आए हमारे NSIC में क्लास में, तीसरे दिन उन्होंने एक 4-in-1 प्रोडक्ट बना के लेकर आया जो आप फोटो में देख रहे हैं, एक ब्लूटूथ स्पीकर और इसमें चार्जर टॉर्च और आई थिंक इट वॉज बट 4 things इफ आई एम नॉट रॉन्ग. एंड देन उनके जो NSIC में हेड थे उन्होंने पूछा बेटा कौन से ITI में पढ़े हो, तो ही सेड सर मैं तो 4th class भी नहीं पढ़ा हूँ. सो एंड देन ही सेड ये कहाँ सीखे हो, तो उन्होंने बोला कि सर मैं बगल वाले कोई दुकान में बैठ के मैंने ये काम सीखा है. तो NSIC का ट्रेनिंग के बाद दीपक का आज अच्छा एक बढ़िया दुकान है जहाँ पे ये सामान सब बना के वो ई रिक्शा को बेचते हैं. तो द जर्नी इज हाउ डू वी टर्न अराउंड अ स्किल, हाउ डू वी लुक एट यू नो सॉल्विंग अ प्रॉब्लम. खैर ये सब जो भी आप नीचे देख रहे हैं सबकी अलग अलग कहानी है, लेकिन सारे आप ये जो 2005 शैलेंद्र को देख रहे हैं इनका गांधी कॉलेज में ये डॉक्यूमेंटेशन सेंटर है. तो कॉलेजेस या इंस्टीट्यूशंस सबका दायित्व बनता है कि हर चीज को वो देखे कि किस तरह से एक सोशल एडवांटेज दें और वो मर्ज होके एक लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटी या कोई भी इस तरीके से समाधान निकले. तो आज आप लोग जितने लोग भी इसको अटेंड कर रहे हैं, मेरा जो सिर्फ तजुर्बा की बात कर रही हूँ, कोई बाहर की बात नहीं कर रही हूँ, कि कैसे हाउ डिसेबिलिटी सेक्टर looks at you know each of the challenges. कि हम जैसे प्रोडक्ट बनाते हैं NGO के अंदर में तो उसकी स्केल नहीं है, ग्रोथ नहीं है. अब कल ही आपको मैं बता दूं मेरे पास 50,000 बैग का ऑर्डर आया है. अब उसको कैसे ट्रांसलेट करें, किसको दें, कौन बना सकता है उसको. तो एकदम से हमारे पास ऐसे कोई व्यक्ति याद नहीं आता जो इतना बड़ा लार्ज स्केल में कैपेसिटी हो, उनकी मशीनें हो और वो उसको ट्रांसलेट करके अपना बिजनेस बना पाए. तो ऐसे अपॉर्चुनिटी जब आता है और हमारे तैयारी नहीं होती है, तो इस तरह का रिटेल प्रेजेंस, ई कॉमर्स का हम 4 महीने से मैं स्ट्रगल कर रही हूँ कि हर का हमारे एंटरप्रेनर्स का ऑनलाइन प्रेजेंस हो जाए, लेकिन बहुत दिक्कत है. ना फोटोग्राफी सही है, ना उनको अंग्रेजी में कंटेंट लिखना आता है. तो ये सब चीज़ें बहुत समय के हिसाब से हमारी जो ट्रेनिंग होती है ये सब चीज़ों में अभी भी लैक करता है.
So anyway, to come to the point, so Kaun, I mean, to say that how do we social entrepreneurship or business entrepreneurship, दोनों चीज क्या है ना, दोनों अलग अलग चीज हम कहते हैं कि आप दो शब्द क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं, एंटरप्रेन्योरशिप तो एंटरप्रेन्योरशिप है, सो हाउ इज इट डिफरेंट? वेल, टू मेक इट वेरी सिंपल फॉर यू, सोशल एंटरप्रेन्योर्स जैसे हमने कहा वो अनरीजनेबल होते हैं, दे आर ड्रिवन बाय अ सोशल चेंज कि हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। ये अगर बहुत सारे आप आसपास देख सकते हो, जहाँ पे हमारे घर में ही, लाइक इफ आई आस्क यू, आई वुड लव टू मेक इट मोर इंटरेक्टिव बट समय का पाबंदी है शायद, तो मैं पूछ सकती हूँ कि हमारे घर में एक सिंपल चीज है जो किसी ने सोचा होगा कि जैसे पानी का फिल्टर, किसी ने सोचा होगा ना कि भाई पानी गंदा आ रहा है तो हम फिल्टर क्यों नहीं बना लेते हैं जिससे पानी स्वच्छ हो जाए और सबकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो ऐसे देयर आर सो मेनी एंटरप्रेन्योरियल, यू नो, सोशल entrepreneurs who have created, whether it is a product, whether it is a service, whether it is, you know, whatever name you call it, they are driven by a problem and they build a behavior change. Ab har ghar mein hamare paas filter hai, har ghar mein kuch aise cheeze hain jo hame aadat si ho gayi hai, ab to sanitizer hai ya kuch mask, ye sab cheeze to driven by a problem, but there are many other things which सदियों से चला आ रहा है, कोई नई बात नहीं है, और उस प्रॉब्लम को सोच के कोई ना कोई इनोवेशन उसको करता है। एंड दे प्ले अ क्रूशियल रोल टू प्रोटेक्ट बेसिक वैल्यूज। अब वो वैल्यूज क्या है कि हम बहुत सारे चीजें जैसे खाद है, ऑर्गेनिक फूड की बात कर रहे हैं, हम वापस पुराने यू नो प्रैक्टिसेस में जा रहे हैं कि हमारी जमीन को बचाना है, हमारी एनवायरमेंट को बचाना है, हमारे हेल्थ को बचाना है। तो हमें एक कोरोना जैसे एक बड़ा सा एक ये की जरूरत नहीं है, पैंडेमिक की जरूरत नहीं है हमें हमारे वैल्यूज को याद दिलाने के लिए। हमारे खुद का जो वैल्यू ड्रिवन एक होना चाहिए हर बिजनेस में कि क्या ये इस चीजों को बरकरार रख रहा है या खराब कर रहा है। सो दे अदर वन अनदर क्रूशियल थिंग विद सोशल एंटरप्रेन्योर्स, टुडेज वर्ल्ड is divided into haves and have nots. हमारी वो gap बढ़ते जा रही है, सामान की बढ़ते जा रही है और जरूरतें बढ़ते जा रही है, और लोगों में लोग बहुत लोगों के पास बहुत सारी चीजें और कुछ लोगों के पास कम से कम भी नहीं है। तो वो कैसे ब्रिज किया जाए, उस जरूरतों को कैसे हम मैच करें? So this is also one of the area which social entrepreneurs think about it. मेजर सेक्टर्स ऑफ कोर्स एनवायरनमेंट हो सकता है, हेल्थ होता है, वल्नरेबल कम्युनिटीज हो सकता है। इसमें विन विन सिचुएशन की बात होती है कि एंटरप्रेनर्स का भी कुछ फायदा हो और जिस काम के लिए वो निकले हैं उसमें भी फायदा हो, तब क्या होता है, दे जनरेट वेल्थ, है ना। तो ये जो लास्ट लाइन मैं बताती हूँ कि बिजनेस एंटरप्रेनर्स में क्या है, वो दे ऑफ कोर्स दे बिल्ड इकोनॉमी एंड वेल्थ फॉर द कंट्री, दे कॉन्स्टेंटली इनोवेटिंग एंड ईज ऑफ लिविंग करते हैं। फ्रिज नहीं होता तो क्या होता, एसी नहीं होता तो क्या होता, लेकिन एसी होता है तो क्लाइमेट चेंज होता है, तो हर चीज का फायदा नुकसान हमें देखना पड़ता है। तो एंड दे ऑल्सो सपोर्ट इन जॉब क्रिएशन, इतनी बड़ी बड़ी फैक्ट्री नहीं होती तो क्या होता, तो दे ऑफ कोर्स दे आर बिल्ड, दे बिल्ड द नेशन, बोथ जनरेट वैल्यू and some, both somebody tugs the heartstrings and somebody tugs the purse strings, but agar dono mil jaye to that is how I define social entrepreneurship, ki it should pull the heartstrings and it should pull the purse strings also for it. So having said that, kai model hai social entrepreneurship ke, private bhi ho sakte hai, llp ho sakte hai, producer group company ho sakti hai, cooperative hoti hai, हर किसी को सपोर्ट चाहिए। सोशल एंटरप्रेन्योरशिप में जब मकसद हमारा सोशल बहुत स्ट्रांग होता है तो हमें खुद नहीं पता कि हम पैसे कहाँ से लाएं उसके लिए, तो उसमें थोड़ा दिक्कत जरूर आता है बहुत लोगों का। अगर वो प्रोडक्ट है और मैन्युफैक्चरिंग, जैसे एलईडी लैंप है या कुछ भी, सोलर है, पैलेट्स आती हैं आजकल, सैनिटरी नैपकिन, इस तरह के प्रोडक्ट्स हैं जो आम
लोगों की जनता की प्रॉब्लम सॉल्व करती है. ऑफ कोर्स इट इज प्रोडक्टिव एंड इट जनरेट्स वेल्थ. सिमिलरली जैसे सर्विसेज हैं, बहुत सारे एग्जांपल्स आप ले सकते हो लाइफ में कि CSC है, कॉमन सर्विस सेंटर. व्हाई वाज इट क्रिएटेड? बिकॉज ऑनलाइन हो गया, सारे फॉर्म आप पैसे देने से लेके बच्चों का एडमिशन से लेके पेपर वर्क, घर जमीन जायदाद करने, एवरीथिंग इज ऑनलाइन. So how do people? Telecom, could you just speak a little bit louder or something? The mic, maybe just check the volume. You're becoming softer and softer. Yeah. Little bit louder. Just see if you can be a little bit louder. Yeah, I'll do that. Yeah. So number of examples are there which one can take from service sector. And similarly for retail, digital, agriculture, farming, you know, every sector and every industry has opportunity for social innovation and social entrepreneurship. One needs to look at it from a larger canvas and see what is that we can address. So what makes social entrepreneurship successful? So the social problem should be seen as a business opportunity. So the person who is an entrepreneur, the unreasonable person, should say, this is troubling me, I need to do something about it. So that's how he looks at it as a business opportunity. So do general entrepreneurs also. They also say, okay, let me take this and, you know, take it as a business problem. But most of the social entrepreneurs look at what is really a social, you know, a cause or a problem which is really troubling the society. So that's where I think they see it as a business opportunity. Then the solution itself has to create a change. It has to have a value for money. It impacts large numbers. You know, it has a universal design which impacts not just one segment of people. Every segment of people are users. So when every segment of people are users, they are paying. So automatically revenues are generated. And of course, it creates a lot of awareness. Then there are, I'm not touching too much of investment, but definitely there is a segment of people who are called impact investors. So how do they invest, or how, it's a subject by itself. So I think you can Google and see who are all the impact investors in the country who invest if the solution is large and if the, you know, impact is large, they're willing to put their money into it. Of course, there are other things which happens for any entrepreneurial venture. One needs to understand the basic business processes on how to do the manufacturing, or, you know, it's all required for taking on that business opportunity. Entrepreneurship development, I believe, and incubation services are very crucial for anybody who wants to take up this area of work as their livelihood project. Similarly, business mentoring, handholding, linkages, market, finance, all this are part and parcel like any other businesses require. But the first four or five is crucial when you're talking of a social entrepreneurial area. So here I'm going to introduce my NIDA member and entrepreneur Suraj. And so see Suraj, who is along with us, I would say, has been introduced in the beginning. He is a real role model. And both of them, Suraj and his wife Soumya, are a beautiful couple one needs to engage or talk to, and you will know how they lead a life large. You know, we say king size life hona chahiye. So Suraj, I welcome you, and I would like you to share your story through you, so that, you know, main hi na bolu, I would like to introduce you. So can I see his video? So Suraj ka business hai, unko hi batane dijiye kya business hai Suraj, aur agar video dikha sakte hain to acha hai, agar nahi dikhta hai to I think let Suraj himself share. Suraj, are you there? Yes, ma'am. I hope आवाज आ रही है मैम.
आप बताएं। सूरज इज माय हस्बैंड। जैसे आपको पता है इंट्रोडक्शन में बताया था, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू मैम फॉर गिविंग दिस अपॉर्चुनिटी, एक प्लेटफॉर्म ऐसे देने के लिए। सो सूरज वॉज अ नॉर्मल पर्सन, डिसेबिलिटी बाय क्या बोलते हैं बाय बर्थ नहीं है। He met with an accident in 2012, nine years ago. So, car accident हुआ था। Now he is a spinal cord injured person. कमर के नीचे से paralyzed है। And he हमने walking सब किए थे with a walking वो उसे walker से, मगर उसके बाद पता चला कि हमारा hip bone भी fracture है, तो वो walking भी हमारा बंद हो गया। So now he is a totally wheelchair bound person. So after the accident, हम ये कर रहे थे, हम अपना ट्रिप में ही फोकस थे। We were in a hope कि हम वापस आएंगे, we'll recover. तो जो हमारा ट्रीटमेंट है वो कुछ सक्सेस नहीं हो रहा था, तो फिर आफ्टर दैट हम सोच रहे थे क्या अर्निंग करें। घर में अभी टोटली वी वर डिपेंडेंट विद आवर फैमिली, तो हम सोच रहे थे कि क्या करें जो घर में बैठ के हम कर सकें। बाहर तो जाने का अपॉर्चुनिटी हमें है नहीं, मेन उसी हिसाब से हमारा रूटीन था। तो फिर हमें हमने बहुत लोगों से ऐसे स्पाइनल कॉर्ड इंजर्ड पर्सन ऐसे बहुत लोग थे जो कि हमने कनेक्ट किए, बातें किए, जो सबसे ऐसे पता लगा कि वो सब घर पे ही हैं। मीन दे आर डूइंग नथिंग, दे डोंट हैव एनी इनकम एंड ऑल। फिर सूरज को ये था कि कुछ करना है हमें, ऐसे बैठ के सूरज हमें हमारे लिए सिर्फ नहीं मगर बाकी लोगों के लिए भी कुछ सोर्स ऑफ इनकम हो, उस हिसाब से हम सोच रहे थे कि क्या करना है। वो हमें ये पेपर पेन में हमें जाके पहुंचाए, हमें एक ट्रेनिंग मिला, ग्रुप बनाया। हाँ, एक ग्रुप बनाए हमारा स्पाइनल इंजर पेशेंट्स का मीटिंग किया, बाद ग्रुप में स्टार्ट किया क्या क्या बिजनेस कर सकता है और करने वाला है तो उसको कैसे पब्लिसिटी और एडवर्टाइजमेंट देके उनका बिजनेस भी बढ़ाएं। तो ऐसे ट्रेनिंग के द्वारा हमने अराउंड 2000 पीपल विद डिसेबिलिटी इन केरला हमने ट्रेनिंग दी है पेपर पेन्स का ही। सो ये पेपर पेन क्या है, मतलब पेपर पेन उसमें सिर्फ हमारा 90% प्लास्टिक रिड्यूस है, ओनली जो रिफिल है वो सिर्फ हमारा प्लास्टिक है, बाकी पूरा हमारा पेपर से बना हुआ है, एंड दैट टू रिसाइकल पेपर्स। तो उसमें क्या है, उसमें एक और ये है कि खासियत ये है कि हमने उसके अंदर बीज भी डाले हैं, सीड्स आर ऑल्सो देयर इनसाइड द पेन। So after the use of, when we finish the refill जैसे खत्म हो जाएंगे, we can plant for sampling, हमें एक वहाँ पे एक plant आएगा, पौधा आएगा। This was the concept, which was a totally eco-friendly concept, जो कि हम जैसे कि आपको पता है कि हमारा environment इतनी तरफ से day by day हमारा जो है destroy होता जा रहा है with the plastic consumption। So इससे हमारा क्या है कि प्लास्टिक रिड्यूस हो रहे हैं और साथ ही साथ हमें वहाँ पे एक प्लांट भी ग्रो हो रहा है, विच वॉज अ टोटली इको फ्रेंडली और सस्टेनेबल पॉइंट ऑफ व्यू था हमारा। इस प्रोजेक्ट से हमने इसके अलावा हमारा फाइल्स एंड फोल्डर्स हैं जो कि वो भी प्लास्टिक को बीट कर रहे हैं। जो प्लास्टिक फोल्डर फाइल्स जो मार्केट में पूरा प्लास्टिक में मिलता है वो हमने पूरी तरह से 300 GSM के हार्डकोर पेपर से हमने फाइल्स बनाए। तो हमारा जो एम है, जहाँ जहाँ हम रिड्यूस कर सकते हैं प्लास्टिक वो है हमारा, वहाँ वहाँ हम रिसाइकल्डली आइटम्स बनाए और कम से कम प्लास्टिक रिड्यूस करें। इस बिजनेस से हमने रिड्यूस किए 210 प्लास्टिक जो कि हमने मार्केट में पहुंचाए, अराउंड 3 to 5 lakhs ऑफ पेन्स हमने ये 5 years, हमारा जो ऑर्गेनाइजेशन है हम 5 साल से काम कर रहे हैं।
सो हमने जो अराउंड 3 to 5 lakhs जो हमने पेन्स भेजे हैं, 2-10 प्लास्टिक हमने रिड्यूस किए हैं इस पेन के दौरान, और इसके अलावा और उतना ही अराउंड 50,000 to 1 lakh हमने प्लांट लगवाए हैं इस कंसेप्ट के द्वारा, और फाइल्स के भी हमने जो प्लास्टिक रिड्यूस किए हैं वो भी 10 टन के अराउंड हमने प्लास्टिक रिड्यूस किए हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमने कितना ओवरऑल 12 टन हमने प्लास्टिक हमने रिड्यूस करके हमने एनवायरनमेंट को एक अच्छी सी कंसेप्ट लेके आए हैं। इसमें हमें बहुत सारे चैलेंजेस हैं, चैलेंजेस ये हैं कि बाहर जाके हम मार्केटिंग नहीं कर पा रहे, हमारा सबसे लैक चैलेंज ये है कि मार्केटिंग नहीं कर पा रहे। हमारा जो भी मार्केटिंग है पूरा सोशल मीडिया थ्रू है, फेसबुक, इंस्टा, व्हाट्सएप, यही इसी ग्रुप में हमारा मैसेजेस फॉरवर्ड किया जाता है। हमें बाहर से भी ऑर्डर्स मिले थे, कतर एयरवेज का हमें ऑर्डर आए थे, स्कॉटलैंड रेलवेज का भी हमें ऑर्डर आया था, तो ये हमें बहुत सपोर्ट मिल रही है। मगर ये चैलेंज ये है कि हम मार्केटिंग बाहर जाके डोर बाय डोर हम नहीं कर पाते, ये हमारा सबसे बड़ा चैलेंज है। और पेंसिल्स भी हम बना रहे हैं, हमारे पेंसिल्स भी बना रहे हैं जो कि नो डिफोरेस्टेशन, और उसमें भी क्या बोलते हैं ओल्ड न्यूज़पेपर से हमारा पेंसिल बनता है, और वो भी बहुत स्मूथ एंड फाइन क्वालिटी वाले पेंसिल्स हैं। सो दीज आर द एक्चुअली 1 lakh पेपर पेंसिल्स हम भेज दिया, उसे वेट के बारे में देखिएगा तो 2 टन डिफोरेस्टेशन का हम किया, मतलब उस उतना टन पेपर पेंसिल हम भेज दिया, मतलब वुड पेंसिल डिफोरेस्टेशन हुआ नहीं है, पेंसिल बनाने के टाइम पे हमारा डिफोरेस्टेशन हुआ नहीं है, पूरी तरह से हमने इको फ्रेंडली बना के हमने अपने रिसाइकल न्यूज़पेपर से हम पेंसिल्स सब किए हैं। अभी सब लोगों को माइंड में है, माइंड में अभी भी ये है कि मार्केट में अभी भी प्लास्टिक पेंस कम रेट में मिल रहे हैं। पहले के जमाने में एक वो था कि क्या बोलते हैं कि रिफिल चेंज करते थे हमारे टाइम पे क्या था कि हम रिफिल चेंज करके हम यूज करते रहते थे, मगर आजकल के मार्केट में 2 रुपए में पेन मिलता है, एक पेन खत्म हो जाएंगे तो वो दूसरा पेन लेके डे बाय डे वो चेंज करते रहते हैं, तो उससे क्या है कि प्लास्टिक कंजम्पशन इतना हो रहा है कि इट्स वेरी हार्मफुल फॉर आवर एनवायरनमेंट, जो कि वो अभी नहीं पता चलेगा, बाद में और इससे ज्यादा हमें प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ेंगे। इवन इस बार जब हम सूरज कुंड मेला में भी गए, जो एजुकेटेड और समझने वाले लोग वो समझ रहे हैं, मगर जिनको मनी पॉइंट ऑफ व्यू जो देखते हैं वहां पे वो उससे क्या है, इससे तो कुछ होने वाला नहीं है। अभी उसमें भी नेगेटिव पॉइंट ये दिखाते हैं, प्लास्टिक तो रिफिल ही है ना, मगर प्लास्टिक रिफिल है तो, मगर उसका जो बॉडी का जो पार्ट 90% जो हमने बॉडी बनाया है पेपर से, वो 90% वो दिख नहीं रहा कि हमने वो रिड्यूस किए हैं, वो 10% जो हमने रिड्यूस नहीं किया वहां पे पकड़े हुए हैं पॉइंट। तो ये है हमारा सोसाइटी जो कि समझना चाहिए, शुड अंडरस्टैंड द कंसेप्ट, और ये टोटली हैंडमेड है, हैंडमेड ये अभी मार्केट में मिल रहा है, मशीन मेड भी मिल रहा है, मगर जो हमारे जो ग्रुप है, हम भी जो बनाते हैं और हमारे ग्रुप बनाते हैं, जो हमने डिसेबल्ड लोगों 2000 पीपल्स को हमने जो ट्रेन किए थे, वो घर में बैठ के वो खुद बना रहे हैं, एंड दे आर हैविंग अ सेफ लाइवलीहुड, एटलीस्ट कुछ तो इनकम आ रहा है, जो कि हम फैमिली के ऊपर डिपेंड ना हुए बिना वो एटलीस्ट कुछ ना कुछ कमा के वो अच्छे से अपना क्या बोलते हैं व्यक्तित्व स्टैंड कर रहे हैं। उसका ट्रेनिंग का बाद हम कैसे भेज कर सकते हैं, ऑनलाइन में कैसे भेज कर सकते हैं, वो भी हम ट्रेनिंग उसको भी ट्रेनिंग हम दे दिया, इसलिए उसका फेसबुक इंस्टा में वो अकाउंट बना के वो ऐसा भी हम ग्रुप में बता के देते हैं कि कैसे करना है, फेसबुक में डालो, रेगुलर पोस्ट डालो, हम उसका भी बता के देते हैं,
फिर उसके अलावा जो हमारा जो इकोमेड का जो पेंस है जो हम सेल करते हैं, हमारे उसमें बारकोड होते हैं जो कि विच विल गो टू द वेबसाइट, और वो वेबसाइट में हमारा प्रोडक्ट सिर्फ नहीं होता, उनका प्रोडक्ट भी होता है और उनके साथ साथ उनका नंबर हमने दिया हुआ है। हमें उसमें कुछ नहीं है, बस हमें उन्हें प्रमोट करना है। वी आर द हम उनके साथ हैं, हमें पता है हम जिस रास्ते से आए हैं, हम कितने कठिनाइयों से आए हैं, सो वी नो द सर्कमस्टेंसेस दे आर फेसिंग। मार्केटिंग, हमारे जैसे डिसेबल्ड लोगों को मार्केटिंग इज द मेन चैलेंज वी आर फेसिंग। मार्केट तक पहुंचाना, मार्केट में पहुंचाना सबसे बड़ा चैलेंजेस है। तो यही है हमारा, अभी भी हम स्ट्रगल कर रहे हैं, हमारा अभी भी मार्केट, अभी अभी जैसे हमने निडर अटपार टीम के साथ हमने ज्वाइन किया, हमें मैम के तरफ से बहुत सपोर्ट मिल रहा है, बहुत नॉलेज मिल रहा है, बहुत ट्रेनिंग मिल रही है, बहुत सोर्स मिल रहे हैं कि हम कनेक्टेड हों। अभी सूरज कुंड मेला में हमने 15 दिन जो हमने अटेंड किया है, वो सूरज को इतनी दिक्कत आई है, इतनी दिक्कत आई है, बेड सोर इतनी बुरी तरह आया हुआ है, हमारा जो एक एक प्रॉब्लम्स है वो हम बता नहीं सकते हैं। लोग सोचते हैं हाँ, हमें इस बार हमारे टीम में एक बंद जैसे ही शी इज आल्सो डिसेबल्ड, पुलिस वाले ने बोला तुम क्यों आए हो, तुम क्यों घर नहीं बैठ सकते, जब तुम डिसेबल्ड हो व्हाई कांट यू सिट एट होम, व्हाई आर यू कमिंग टू द मेला, व्हाई यू आर अटेंडिंग द मेला एंड व्हाई यू आर अटेंडिंग अ स्टॉल, तुम अपने सेल क्यों प्रोडक्ट कर रहे हो, सेल क्यों प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, व्हाई कांट यू सिट एट होम, पुलिस वाले ने ये कमेंट किया। इट्स वेरी स्ट्रेंज कि हमारा सोसाइटी अभी भी हम जैसे लोगों को समझते नहीं है, अंडरस्टैंड नहीं करते हैं। सो हम आप जैसे कॉलेज स्टूडेंट्स जो हैं यहाँ पे, हमारा रिक्वेस्ट यही है कि आप लोग हमें सपोर्ट करो। जैसे ये हमारा पेपर पेन है, ये पेंस आप अपने मैसेज, आप अपने ग्रुप में मैसेज करो, आप लोगों ने डिसाइड किया कि प्लास्टिक पेन बंद करके ऐसे पेंस को हम आगे प्रमोट करेंगे, सपोर्ट करेंगे, सो इट विल बी ह्यूज चेंज टू अवर सोसाइटी। सो हमारे ऊपर डिपेंड है कि हम कैसे डिसीशन लें, हम कैसे सोसाइटी को चेंज करें। एन इनिशियल स्टेप टू बी टेकन बाय यूथ ओनली should understand the accessibility that we are facing, the problems that we are facing in the society. So thank you so much, ma'am. Anything else that we want to say? सबजनों को mind में है क्या कुछ हमारा earth के लिए कुछ अच्छा करना है, तो उसको कैसे करना है तो कुछ ऐसा idea नहीं है। हम अभी भी बोल रहे पूरा टाइम बोल रहे हम इको फ्रेंडली प्रोडक्ट या आप लोग यूज करो, प्लास्टिक मैक्सिमम नॉट यूज कर, ऐसा हमारा सेव करने का हमारा प्रोडक्ट ही है और इको फ्रेंडली बाकी लोगों को भी। यस मैम, एनीथिंग एल्स दैट यू? आई जस्ट हर्ड अ रियल सोशल एंटरप्रेन्योर, आई थिंक सब लोग तो वीडियो ऑफ है, सो आई डोंट इवन नो योर रिएक्शन। आई थिंक कोई ना कोई रिएक्शन है, तो आप लोग बताएं कि व्हाट आई सेड एंड व्हाट यू हर्ड। सो डिड यू सी हु आर अनरीजनेबल हियर, यू नो हु इज ट्राइंग टू से दैट इट्स नॉट फॉर माय बिजनेस, आई एम आस्किंग यू बी द चेंज इफ यू वांट टू सी, एंड ऑटोमेटिकली यू नो social entrepreneurs will thrive because they are not just doing it for themselves, they are doing it for the society, for the people around. So I think thank you Suraj or Soumya. In spite of the Suraj Kund episode you said, I think it's been harsh, I know, but as entrepreneurs hamesha aap log har challenge ko lene ki tabhi to aap log ko leader bola jata hai ki it's not easy. And I think both of you are true heroes for all of us and role models. Ki apna challenge ke bawajood bhi aap log ek social, you know, element ko leke aap kaam kar rahe ho, and which itself I think you put a very big challenge to the college. Ki if the college wants,
they have to change this habit and start using paper pens and seed pens. It's another thing whether you want to promote Suraj's business, as he said. But he said, agar aap eco-friendly ki baat karte ho, to bring the change with yourself as being the first user. And thank you, both of you. I think God bless you to be, part of this journey with all of us. And I'll quickly go back to my presentation where I did share about Suraj. And ऐसे कई सारे इज माय स्क्रीन विजिबल सूरज दिख रहा है यस मैम यस मैम हां सो सूरज जैसे और भी कई सारे एंटरप्रेनर्स हैं जो इस तरह के प्रोडक्ट्स या इस तरह के बिजनेस करने पे विश्वास करते हैं नॉट बिकॉज दे लाइक बट बिकॉज दे हैव अ कॉस्ट ड्रिवन एंटरप्रेन्योरियल डिजायर सो रेखा जी हैं जो पुराने बॉटल्स और प्लास्टिक को काट के उन लोग इस तरह के डेकोरेटिव प्रोडक्ट्स बनाती हैं ये भी सूरजकुंड में थी दस्तकारी शिल्प करके इट इज हर बिजनेस एंड शी इज आल्सो प्रमोटिंग इको फ्रेंडली प्रोडक्ट्स ऑल अलोंग एंड सिमिलरली वी इन द डिसेबिलिटी सेक्टर सम ऑफ माय पास्ट एक्सपीरियंस हैज बीन हाउ इट्स बीन अ वंडरफुल एक्सपीरियंस टू सी हाउ कम्युनिटीज कम टुगेदर तो यहाँ पे मैं ये एक एक्सपीरियंस बताना चाहती हूँ कि हाउ पेरेंट्स विद इंटेलेक्चुअली चैलेंज्ड यंग एडल्ट्स हु गेव देयर लैंड उन्होंने वे आए थे हमारे पास और कह रहे थे कि दे हैव अ फुल्ली फार्म एग्रो तो खेती बाड़ी होता होगा सिंह नहीं मैम वहां सिर्फ कांटा उगता है वहां कुछ नहीं होता है तो हमने बोला कांटा का मतलब क्या होता है तो बोले वो धृत कुंवरी होता है पहले तो आई डिडंट इवन अंडरस्टैंड व्हाट इट वाज सो आई गूगल्ड एंड आई सॉ इट वाज एलोवेरा एंड कैन यू इमेजिन दे आर सिटिंग ऑन गोल्ड एंड दे डिडंट नो व्हाट टू डू विद इट सो विद इन अ स्पैन ऑफ 6 months द पेरेंट्स गिव द लैंड एंड द होल कम्युनिटी गॉट टुगेदर आई गॉट देम अ मशीन विच यू कैन सी विच इज लाइक अ टेक्नोलॉजी विच हैज द एबिलिटी इट वॉज ऑल्सो डेवलप्ड बाई अ रूरल फार्मर This is again a social, agro-social businesses ka ek seminar attend ki thi. Wahan pe I met this farmer who said ki, ma'am, humare yahan sab kuch banta hai, lekin bahut sare business wale humse saman utha ke, wo apne factory mein uske juice bana lete hain, pulp bana lete hain, lekin hum logon ko kuch nahi milta. To humne socha, kyun na wo machine hum hi bana le aur apne farm mein hi rakh le. And he built this kind of a mixie, he calls it, It's a huge machine. I mean, you can see it in the photograph, which removes the pulp, the juice, and the gutli. तीनों को अलग कर देता है. और ये मशीन फिर हमने इनको लेकर दिया गाजीपुर में. और जब ये वो खुद वो फार्मा आके उनको सपोर्ट किए, तो वहाँ एलोवेरा का 6 महीने में एलोवेरा का जूस, एलोवेरा का शैम्पू, एलोवेरा का जेल, हर चीज बना वहाँ पे. तो इस तरह का कम्युनिटी सपोर्ट और ये भी एक तरह का एक सोशल वेंचरिज्म ही है जहाँ पे कम्युनिटी सपोर्ट करती है और वो प्लांट जो था मिरेकल प्लांट अचानक गाजीपुर में एकदम से लाइफ हो गया क्योंकि वहां पे फिर पॉलिटिशियंस आए या कोई भी आए पार्टी आए उनको व्हील चेयर दिलाने लगे पता लगा कि यहाँ पे कुछ हो रहा है और ये बज दैट प्लांट क्रिएटेड एंड दैट बिजनेस क्रिएटेड सिमिलरली फैमिलीज यू नो हाउ पेरेंट्स हु हैव टॉट their young adults the skill of some embroidery some stitching and how we at Arunim changed those products made it into market oriented products so the kantha embroidery started generating livelihoods so everything has a social maksad so the ngo was involved and they suddenly realized the power of training skill development and then how it can be and these were young adults who were in the homes And they were put by parents, said ki humse nahi dekha jayega. And those young adults then became business people. They became production people. The products started selling. So today they have a separate shop and they have a separate wing, which has both mothers and daughters combined and they do these businesses together. Similarly, Pushkala to maine aapko ek bataya hi tha. And then there are CSR initiatives, which all of us know. CSR itself, the name itself suggests it's social, relevantly businesses which can be supported by organizations.
So those days NTPC supported, and we had this garment industry to take for training. And so the institutions which are in the rehab sector can, you know, partner with such institutions and create, whether it is employment or whether it is, you know, social, I mean, individual entrepreneurial ventures. So these are the organizations with whom we work. And I believe every social entrepreneur has to work in unison with those institutions, because they work in the societal model. They're solving a societal problem. So there are, you know, individuals and there are NGOs or institutions with whom they give work or they get work, or corporate, which helps them to generate the funds. Then there are schemes available which can be used for the benefit of those products. You know, like, for example, I'll just give you a larger project. There was this pollution, there is pollution, and I'm also one of the person who is suffering because of that, you know, having breathlessness. And the kheti ka jo dhuaan hai and all that, we said. So there is this one entrepreneur who created the pellets out of the agro waste. I think many of you must have heard about it. If not, please Google it and see that those pellets are used to create, you know, instead of coal and all those pollution creating, these are agro farm waste, how it is used. In fact, you know, agro farm waste ka bahut sare products banne lage hain. If you know, I think I may have something to show you also. Ki, like, you know, if you can see this, I don't know whether this is the wheat straws. You know, today straws are made of plastic, you know, which is used in every McDonald's or any of the shops. And this is eco-friendly. You know, wheat has a natural straw element, the wheat stalk. And this is somebody who created this. So one can look at such products, innovative products, which can be, you know, taken up. Machines are there which helps such innovations. So it's a larger project to smaller projects. I'm talking of the entire, you know, concept of it. So that's how we at PAR, you know, looked at creating this network of entrepreneurs with disabilities. Again, this was in with all the, we do the entrepreneurship training, which I explained to you. So when we did the 10th batch, we explained to them ki how business bodies or networks come together to solve their own problem. So there are women networks, there are, you know, other trader associations, and every nukkar nukkar mein sab business communities ka ek network hota hai. Lekin hamare entrepreneurs with disabilities ka koi network nahi hai India mein. So that's how we built this, we thought of this concept, and the members themselves felt the need of it. So today there are over about 110 members across 13 states. Suraj is one of the members. Then they decided ki ma'am membership hona chahiye isme. We are all entrepreneurs, you know, we need to be talking about it and taking the solution. Like even Suraj Kund, they wrote the letters, they got the stall. So here we are building this group of entrepreneurs to be the voice for themselves, be the voice in the business community and grow their business. So there are accelerator programs, there are incubation centers. So exactly like any other startup in India would get the facilities. Registered with the Udyam registration. So Udyam registration is a registration for longer. There are chapters across the country where they talk for themselves, build their businesses, talk to business communities. So this is just another, like Suraj, another entrepreneur who came to me in 2008. And you can see the growth story. Today he employs more than 45 people in Kashmir. He's an artisan. All three brothers are challenged with muscular dystrophy, or one of them recently passed away. And he has done his postgraduate with no job, and that's how we took on the artisan work. And today he is part of the Dastakar community. So I remember when I went to Laila Taibji, she said, no, entrepreneurs with disability, ye kya hota hai? And disabled people can't be entrepreneurs or artisans. So today she goes to his house and gives the design. And you know, they are part of. How do we initiate such conversations in the
society? How do we, you know, bring those opportunities? So at FAR as a social entrepreneurship space, so yes, I was skeptical. I said NGO bana lete hain, but Rajendran, my husband, was very clear. If you are teaching entrepreneurship, you be the entrepreneur yourself. So as a woman entrepreneur, yes, it was a struggle. So we are, again, like you did ask one of them, how the revenues come. So we have to deal with it. We have to create. So our consultancy is a way of how we earn our revenues and we plow it back to the system. And that's how we are able to generate a little bit of funds. And so these are the ways we impact in awards, financial support, marketing support, new business opportunities. So we meet every month. So there are small specific businesses, like garment businesses meet themselves. They have a unit. We have a net WhatsApp group, which is 24/7. Raat ko ek baje bhi Suraj usme ya Soumya kuch dalegi, and then we give replies, and then every entrepreneur shares. मैं आज यहाँ पे एग्जीबिशन का लाइक आई थिंक यस्टरडे अभी नहीं इतने इट्स अ रियल ग्रोथ स्टोरी टू से दैट हाउ वी एज अ सोशल एंटरप्रेन्योरियल आई मीन एंटरप्रेन्योरशिप एज एन एलएलपी हाउ वी आर एबल टू मेक दी स्मॉल डिफरेंसेस वी वर्क विद ट्राई इन द इकोसिस्टम is my voice audible? Am I getting I hope there is no disturbance. Yeah. Ma'am is breaking. Oh, आवाज नहीं आ रही है? नहीं नहीं साफ नहीं आ रही है. नहीं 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 कट रही है. अभी आ रहा है? अभी? अभी आ रहा है? अभी आ रही है मैम, लेकिन बार बार बीच में कटती है आवाज. Okay. ये हमारा this speaker is not working. Sorry, I'm just finishing. So, 5G level, 2G level. So anyway, I'll just speak a little loud. Please stop me if I'm not audible at all. Arun, no audible. Cracking. I'm so sorry. I don't know why. I think I'm speaking too much, and I think I should slow down now and wait for questions to come. So I'm just completing this small PowerPoint. So these, and we all are entrepreneurs. We take them out, whatever happens in the entrepreneurship space, whether it is a garment exhibition or accelerator program or awards in the mainstream, where entrepreneurs, we are part of networks, like, you know, business networks. So those are, you know, like TAI is the TAI held up, I mean, held the first global, you know, where they had this exposure of the their global network. That time we, Sam was part of the speaker, and we told what they do and how we do business and how corporates can support or business startups can support. So these are small sharing. So my question here is, like, as change agents, which I was sharing in the beginning, that as social change agents, you know, we address the holistic needs of people with disability, and how can we support, or what can we do as family, as social or institutional or legal or any other way, you know, silos. And so convergence is very important, especially for our disability sector. Economic empowerment and social inclusion can only happen with convergence. How we move out of our NGOs or institutions and find solutions, and some similarly how institutions cater to our needs always. So these are few things which I felt could be few ways where you as research scholars or students or institutions or as individuals can contribute as a social entrepreneur in the disability sector.
catering to our sector. So I'm very strongly, you know, wanting to advocate on that, that be a reasonable, come and take up of people with disability, whether it is an assistive device or anything. I mean, there are lot and lot of subjects to be explored, and there are a lot of innovations which has already happened. Nobody's even looked at it, you know, so take up marketing of those. So like just now Suraj said, so there are a lot of opportunities to take up, you know, entrepreneurship, social entrepreneurship. Then by people with disabilities, if there are people with disabilities in your institutions, they can also like become like Suraj or any other for their, they don't have to wait on and on for job fair. There is an alternate livelihood opportunity for you. Swarojgar bura nahi hai. You know, ye bhi ek sustainability deti hai aur economic empowerment deti hai. Jaise humne kaha, Raju ka kahani 2000 se, I mean 20 itne saal ho gaye hain, aaj wo mere saath hain. So I am an entrepreneur, they are also part of NEDER, and we both are part of one team. So that's the journey which we have seen. So take up entrepreneurship, try kariye entrepreneurship training, aaiye kariye, samjhiye subject ko, and then take the risk, you know, learn and then take the risk. There's no harm in that. And those without disability can partner with persons with disability and set up enterprises, get support of benefits offered to the disability sector and the policies like, you know, NHBC ke schemes hain ya bahut aur anya schemes bhi hain. This may you can partner with them and strengthen their businesses. There, as I told you, we have NEDER ka ek business directory hai, which we can share with you. This is the first ever business directory which we created, where each of the businesses ka kitna machines hain, kitna capacity hain, kaun banate hain, kaun customers hain. So we have detailed all that so that you get a one shot idea about the kinds of business, whether it is manufacturing, retail, service, trading, or any other kind of business. In fact, when we made this business directory, Wipro had asked us to just refer, you know, few people, because they were doing the procurement and they were doing kind of a seminar where they were talking about diversity in the space of procurement. And when they saw this business directory, they were, you know, really in wonder, because at one shot they got so many entrepreneurs. Six of them they interviewed, one for their canteen, one for their products to buy from, like for Diwali. So it was a great experience, not just for them but for our entrepreneurs too, because this is the first time a committee is interviewing them about the kind of thing. Koi baat nahi, the experience itself is so great that we need to build ourselves to that level. So there is a you know, a time, I think jaise hamara job mein time tha, jab skill development nahi hota tha, and it was a result of organizations and corporates which are skilling. Same thing I think this is a journey for entrepreneurship to take the limelight, and disability sector is a huge, huge opportunity. You can be an intern, you can be a volunteer, you can choose a career in the social entrepreneurial space, you know, in any of the projects which you want. The opportunity is endless. So at PAR and NEDER Foundation is looking at changing the business landscape to be seen at PAR. So that's how our name is, at PAR. So whatever we want to do, we want to be at the same level. So embrace diversity and inclusion always, and think of this entrepreneurial, the social entrepreneurship. If at all you want to look at disability space, we are open to having a chat with you and talking to you, and I can share a number of opportunities. So this is how I end the small presentation. I hope I have enough time for you to ask questions. And I believe in this very strongly, that it is the fundamental right of everyone,
to realize himself, however imperfectly, and contribute for the common good, however little. And it is the duty of the society to recognize this right, the right of the disabled to be contributing members of the society. I think that's how it has to be in equal. They also need to recognize that they need to contribute. It is always not on doles and social welfare schemes, and they need to move away from that. And similarly, it is the society's responsibility to acknowledge and support and, you know, allow them to flower like any one of us. So thank you so much for this opportunity, and I'm open to taking on any questions. मैम, अगर आपकी अनुमति हो तो मेरे मन में कुछ जिज्ञासाएं हैं, अगर मैं आप अनुमति दे तो क्या मैं कुछ प्रश्न पूछ सकता हूं आपसे, अगर आपकी सहज जरूर। मैम, आपकी व्याख्यान तो संपूर्ण रूप से यथार्थ को धरातल में रही, किंतु मैम सूरज से हम लोग काफी हद तक प्रेरित होते हैं, लेकिन उन्होंने प्रमाणित कर दिया कि केवल आरक्षण, केवल हम लोग, कुछ लोग कहते हैं कि हमें 3% आरक्षण पर्याप्त नहीं है, सरकार पर ठीकरा फोड़ते हैं कि केवल सरकार द्वारा कुछ नहीं किया जाता है, लेकिन सूरज द्वारा एक प्रमाणित कर दिया गया कि आत्मनिर्भर भारत कैसे हो सकता है, एक उत्तम प्रस्तुति थी। तो मैम, क्या ये लगता है कि सूरज एक हम सभी को सूरज जैसी प्रेरणा कैसे मिल सकती है, ताकि हम लोग व्यापक रूप से आत्मनिर्भर भारत की ओर अग्रसर हो सकते हैं, ताकि जो है स्किल को भी डेवलप किया जाए और विकलांगों की समस्या, आर्थिक जो समस्या है उसका भी निराकरण हो। कृपया मार्गदर्शन करें, बड़ी कृपा होगी मैम। आप मेरे से पूछना चाहते हैं या सूरज से पूछना चाहते हैं सवाल? जी, आपसे मैम, आप मार्गदर्शन करें सर। मैम, चूंकि आप शिक्षिका हैं, आप हमारे आदर्श हैं, और आपसे हम लोग कुछ सीखना चाहते हैं। सूरज हो सकता है परिपक्व न हो, लेकिन आप में तो मैम, आप लोग हमारे मार्गदर्शक हैं, आप ही बताएं तो बड़ी कृपा होगी। मेरे ख्याल से ये सवाल सूरज से ही पूछना चाहिए, क्योंकि मैं अपने आप को सिर्फ एक फैसिलिटेटर मानती हूँ। और जहां तक एंटरप्रेन्योरशिप या जो भी आप सवाल पूछ रहे हैं, देखिए, हमारे साथ कई सहभागी आते हैं, और कई सारे, जब हम एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट की ट्रेनिंग की बात कर रहे थे, हम उसी पे जोर इसलिए हम दे रहे थे कि हम रोजगार तो जरूरी है, ठीक है, आपने स्किल ले लिया या आप रोजगार पे ही आप जाना चाहते हैं या उस रास्ते पे जाना चाहते हैं, और अगर मिलता भी है बहुत अच्छा है, क्योंकि आपका करियर बन जाता है। लेकिन बहुत सारे हमारे मित्र हैं जो नहीं मिलता है और वो वेट करते रहते हैं, तो वहाँ पे हमारा यही मार्गदर्शन रहेगा कि आप EDP ट्रेनिंग कर लें, थोड़ा सा समझ लें कि अगर हमको कभी स्वरोजगार का कुछ रास्ता चुनना हो तो कैसे करें, उसको कैसे शुरुआत करें। तो वो 15 दिन की ट्रेनिंग हम लोग NSIC के द्वारा माध्यम से देते हैं, ऑनलाइन भी है, पहले हम लोग ऑफलाइन करते थे, अब ऑनलाइन है, तो आप जरूर देखें, या कोई और कहीं पर भी सिखा रहे हैं तो उसको आप समझें, और उस रास्ते पे अगर जाएंगे तो हो सकता है कि थोड़ा बहुत आपको एक जिज्ञासा के रूप में शुरुआत करने के लिए एक ताकत मिलेगा, एक मोटिवेशन मिलेगा कि क्यों ना हम कुछ ट्राई करें। और रहा बात हम लोगों की संस्था सिर्फ EDP करके छोड़ती नहीं है, हम लोग का 6-7 महीने, और मतलब जब से शुरू हुआ है हम लोगों का लगातार मेंटरिंग सेशन चलता रहता है, इंडिविजुअल मेंटरिंग होती है, ग्रुप मेंटरिंग होती है, हम बाहर से रिसोर्सेस लेकर आते हैं। तो इस तरीके से आपने देखा, जैसे सूरज ने कहा कि सूरजकुंड में हम लोगों को स्टॉल मिले, या थोड़ा हम लोग भी कोशिश में लगे हुए हैं कि जैसे आम एंटरप्रेन्योर्स या आम जो रास्ते चुनते हैं, स्वरोजगार का रास्ता चुनते हैं। अभी आपको मैं बताऊं कि ये पूरा हफ्ता 6 अप्रैल से लेके, आवाज आ रही है मेरी? कट कट रही है मैम, कट
कट रही है, मैं को नहीं समझ आ रहा है, मैं कैसे ब्रेक हो रही है, मैम ब्रेक हो रही है। हेलो, अभी आ रही है? जी जी जी। अच्छा, तो वो नेटवर्क का सब 4G 5G। तो जो मैं कहना ये कोशिश कर रही थी कि आरक्षण अभी ये हफ्ता जो है, जैसे 6 तारीख से 14 तारीख तक शायद गवर्नमेंट ने डिक्लेयर किया है कि सामाजिक न्याय, सोशल जस्टिस वीक, तो ऐसे सब चीजें होते रहेगी, लेकिन वो अलग है। और आप क्या चाहते हो, आप क्या बनना चाहते हो, आपका फ्यूचर कहाँ ले जाना चाहता है, आप कहाँ कहाँ से उसके लिए मार्गदर्शन ले सकते हो, तो इसके लिए आपको जागरूक होना पड़ेगा, क्योंकि कोई बाहर वाला आके आपको आइडिया नहीं देगा। जो मैं खास हमारे क्षेत्र में मैं वही देखती हूँ कि हमें हमेशा हम वेट करते रहते हैं कि हमें फंड्स मिल जाए तो हम काम करेंगे, हमें कोई आके सपोर्ट करे तो हम काम करेंगे। तो हम अपने मेंबर्स या नीडर मेंबर्स को हमेशा ये बात करते कि जो आपको चाहिए आप बोलो, आपका हक है बोलने का, और जब तक आप उस बात को नहीं बोलोगे, जैसे सौम्या सूरज ने कहा कि पुलिस वाले ने कहा कि आप क्यों आते हो, अब जब तक वो जाएंगे नहीं और वो इस तरह का बात करेंगे, वो तो आम है, होगा ही हो, वो वी नीड टू टेक दैट फॉर ग्रांटेड कि होगा। अब उसका जवाब कैसे देना है, या हम उसको इग्नोर करना है और फिर हम अपना रास्ता अपने लक्ष्य के साथ चलते रहे, तो मेरे ख्याल से द स्काई इज द लिमिट। जैसे सूरज कारगिल का वहां तक मोटरसाइकिल में गए थे, जबकि उनका उनको कहा गया था कि आप 20 किलोमीटर के ऊपर ड्राइव नहीं कर सकते हो, और वो कितना किलोमीटर था सूरज, आई थिंक 300 किलोमीटर और समथिंग, 2500 किलोमीटर, इतना 2500 किलोमीटर कोई सीमा नहीं है, हमारा मन ही हमें रोकता है, और बाहर वाला दुनिया चाहे जितना भी रोके, अगर हमारा लक्ष्य क्लियर है तो बहुत सारे लोग आपको मददगार बन के आएंगे। हो सकता है कि वो कम में हो, नंबर्स में कम हो, लेकिन मैं फिर भी कहूंगी कि जो दिल्ली वाले हैं या सिटीज में हैं, उनके पास इतना ऑप्शंस हैं। हाँ, एक और चीज से मुझे हमेशा शिकायत रहता है इस सेक्टर से कि वो जागरूक नहीं रहते। देखिए, अगर स्वरोजगार हम सारे इंस्टीट्यूशंस में देखते हैं कि बिजनेस करते हैं, प्रोडक्ट्स बनाते हैं, लेकिन हम क्यों दिवाली तक वेट करते हैं? अगर प्रोडक्ट्स बना रहे हैं तो हम बिजनेस के जैसे ऐसा बनाए जो मार्केट खुद आए हमारे पास ले जाने के लिए। हमारा एक कैंडिडेट स्टूडेंट है, नीडर मेंबर है, वो एग्जीबिशंस में, अभी जैसे मैंने कहा कलाक्षेत्र में एग्जीबिशन लगाते हैं, तो अभिनीत का समोसा और जलेबी देख के कस्टमर आता है, या अभिनीत को डिसेबिलिटी है इसलिए वो समोसा लेने आते हैं? तो प्रोडक्ट आपको मक्खी जैसे लेकर आएगा लोगों को, कस्टमर के हिसाब से आप सामान बनाइए, अपने आप सामान बन के उड़ जाएगा। अगर वो सीड पेन बना रहा है, उनके स्टॉल में इतना भीड़ था, 5 लाख सिर्फ पेन बेचना इतना आसान नहीं है। तो ये सोशल एंटरप्रेन्योरशिप में अवेयरनेस बिल्डिंग, वर्किंग विद द सोसाइटल चेंज बिहेवियर, है ना, स्वच्छ भारत में क्या हुआ था, बिहेवियर चेंज हुआ था। जब आजकल हम लोग सैनिटरी पैड के ऊपर इतना खुला बात करते हैं, व्हाट आर वी सीकिंग, वी आर सीकिंग अ बिहेवियर चेंज। तो वो आसान बात नहीं है। हम डिसेबिलिटी सेक्टर की अवेयरनेस कर रहे हैं, हम डिसेबिलिटी सेक्टर के बिजनेसेस की बात कर रहे हैं, तो ये वक्त जरूर लगेगा, लेकिन एक बार वो टर्न होता है तो सूरज जैसे इतने प्रकाश हो जाते हैं, एक सूरज कई सूरज बना देती है। तो I think that's what I would like to share. और कोई सवाल किसी से? आपका सवाल का जवाब था कि नहीं मुझे नहीं मालूम। निश्चित रूप से मैम, आपने एक दिशा दी है, और मैं रामधारी सिंह दिनकर की कविता से एक बात कहूंगा, सेनानी करो प्राण अभय,
भावी इतिहास तुम्हारा है, ये नखत आभा के बूझते हैं सारा आकाश तुम्हारा है। व्यक्ति में एक जोशीलापन होनी चाहिए, एक आत्मनिर्भर बनने की कैपेसिटी क्षमता होनी चाहिए। मैम आपकी बात बिल्कुल सत्य है, बहुत बहुत आभार मैम आपका। थैंक यू। हम तो यही समझते हैं कि कोई भी मजबूरी मजबूर बनाना दे, है ना, मजबूरी को ताकत बनाइए, और वही सोशल एंटरप्रेन्योरशिप है और कुछ नहीं है। हम हताश होके अगर हम रह जाते हैं तो उसका सोल्यूशन नहीं आएगा। इसलिए मैंने शुरू में कहा अनरीजनेबल बनिए, बी अनरीजनेबल विथ योरसेल्फ। जैसे सूरज और सौम्या बेड सोर्स था उनका, स्पाइट ऑफ देम देवर अनरीजनेबल। और सूरज कुंड जैसा जगह बहुत मुश्किल है ट्रैवल करके, वहां स्टॉल लगाना, इट इज नॉट अ 5-star होटल। लेकिन गए, दुकान लगाई, और क्या बेच रहे, कोई और होगा तो बोलेगा अरे पेन बेचने के लिए जा रहे हो इतना दूर इतना मुश्किल में, दुनिया वही कहेगी। लेकिन मकसद जब स्ट्रांग होता है तो रास्ता खुद ब खुद खुलने लग जाता है, मेरा ये मानना है। क्योंकि अटपार चाहे हो या अरुणिम हो या आदि हो, मैं हर जगह मैं ना आम रीति रिवाज को तोड़ने की कोशिश करती हूँ कि हम उससे हटे तो रास्ते अपने आप इतने सारे दिखने लग जाते हैं। क्योंकि हमारा मकसद बहुत क्लियर है कि हम एंटरप्रेनर्स या हमारे पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए स्वरोजगार को कैसे बलवान बनाए। कोई और क्वेश्चन? सॉरी मैं बोलते जा रही हूँ। एनी अदर क्वेश्चंस? कोई सवाल? जितने भी यहाँ नाम है सब है ना, आई एम नॉट एबल टू सी द वीडियो, सो आदित्य आई होप वी हैव नॉट बीन गिविंग लेक्चर्स टू स्क्रीन। नो मैम, आई हैव बीन लिसनिंग पेशेंटली टू यू गाइस। So can we have people on the video? I mean, what stops us from? मैं तो हूँ ना, I can see ना. आपको तो मैं देख ही रही हूँ और बहुत खुश भी हो रही हूँ. But why aren't people not? Oh, I mean, is there a norm? I don't know. I'm going beyond protocol, but that's how I break the norms. So it'll be nice to see you guys on face. I think it doesn't cost much, put on your video. Wow, wow. Meenu, himmat wali hai. Video dali hai. Bhai, apna video on karke ek photo to le le. Hello. Hello. Keshav, Sandeep ji, Hema, Dr. Chandan, to kam se kam aapne kuch sawal to pucha. Sawal puche? Yes. Hello. My dear Abhay ji, bataye kuch sawal puchna hai to. मेरी आवाज आ रही है क्या आपको? हाँ जी केशव जी, आ रही है, प्लीज पूछिए। अभी आपने कहा कि मतलब बिल्कुल सही, मैं भी कहीं ना कहीं ये चीज सोच रहा था। मैं इसी फील्ड में काम करता हूँ और खास करके डेवलपमेंटल डिसेबिलिटीज को लेके मैं काम करता हूँ, पेरेंट काउंसलर हूँ मैं। बहुत तरह के सवाल आते हैं पेरेंट को, साइकोलॉजिकल भी, सोशल भी। तो मैंने एक वोकेशनल को लेके मैंने भी ये कहीं ना कहीं ये चीज फील किया है कि लैक ऑफ वोकेशनल ट्रेनिंग अवेयरनेस। क्या होता है कुछ सर्टेन चीज में ही बच्चे को, या जो बच्चे ग्रो कर रहे होते हैं आफ्टर थेरेपी सेशंस और ये सब, तो कुछ एक सर्टेन एरियाज हैं और बच्चे को उसी एरियाज में ट्रेंड किया जाता है। और क्योंकि वोकेशनल अपॉर्चुनिटी और वोकेशनल ट्रेनिंग में डाइवर्सिटी नहीं है, ऑप्शंस नहीं है, जिसके चलते क्या है कि वही चीजें जो आज से 20 साल 25 साल पहले जो चीजें बनाई जाती थी और वही चीजें वो बना पा रहे हैं। कहीं कहीं तो मान लीजिए एक शहर में वोकेशनल सेंटर्स हैं भी, और अगर मैं रूरल एरिया की बात करूँ तो वहां तो ये भी ट्रेनिंग सेंटर्स अवेलेबल होना बहुत मुश्किल हो जाती है। तो वोकेशनल ट्रेनिंग को लेके कि उसमें कितना आपने ऑप्शंस बनाया है, क्या क्या चीजें हैं, क्या वो मॉडर्न सोसाइटी मॉडर्न मार्केट को लेके कितनी ट्रेनिंग और कितने ट्रेनिंग को सपोर्टिव सिस्टम है उसमें कि बच्चे आज के मार्केट के अकॉर्डिंग वो सीख पाए और वो प्रोडक्ट बना पाए। आपने बिल्कुल सही कहा कि अल्टीमेटली कुछ भी हो जाए, अगर पॉपुलेशन को वही प्रोडक्ट चाहिए जो वो यूज कर पाए, जो यूटिलाइज कर पाए,
कोई नॉर्मली बहुत कम ही इस सेक पे आएंगे कि हाँ ये पर्सन से डिसेबिलिटी है तो मैं इसका सामान खरीदूं। वो एक चीज होगा कि हाँ हमने अपॉर्चुनिटी दी, लेकिन वही है कि वोकेशनल ट्रेनिंग भी इस तरह की हो जो मार्केट को लेके टारगेट किया जाए ताकि एम्प्लॉयमेंट के साथ साथ स्केलेबल भी हो। बिल्कुल, देखिए हमने पुराने टाइम पे मैं भी एक स्पेशल एजुकेटर हूँ आप लोगों के जैसे, तो हमने जो वही किया जो हम लोग को आसान था या हमें आता था। तो जब मैं आदि में काम करती थी हम लोग ब्लॉक प्रिंटिंग का सामान बनाते थे और भी कई तरीके के पेपर प्रोडक्ट बनाते थे, और हमारा बिल्डिंग बिल्कुल निफ्ट आपको पता है आदि हाउस खास में है, और उसके दीवाल और हमारा दीवाल बिल्कुल साथ में था, और मेरा जो खिड़की था वो हमेशा वो निफ्ट के सरफ होता था, और मैं हमेशा ये ड्रीम करती थी कि कब वो डिजाइनर्स आएंगे हमारे यहाँ आके कुछ ऐसे प्रोडक्ट बनवाएंगे हमसे कि जो मार्केटेबल हो। तो एक दिन मैंने सोचा कि क्यों हम ड्रीम ही करते जा रहे हैं, हम क्यों ना उनके कैंपस में जा सकते हैं। तो मैं सारा काम छोड़ के एक दिन उनके कैंपस में घुस गई और उनके डीन से जाके मिली। तो कोई मना तो था नहीं कि मैं 22 साल वहां पे काम की हूँ, और हर दिन मैं यही सोचते रही कि वो आएंगे, वो कैसे आएंगे जब तक आप नहीं जाओगे। तो डीन के पास बात किए और यू वॉन्ट बिलीव, हमने पूरा कुछ एक महीना या डेढ़ महीने का एक करिकुलम बनाया, ट्रेनिंग बनाए, 32 प्रोटोटाइप प्रोडक्ट्स बनाए, और उनके डिजाइनर हमारे ट्रेनीज के साथ मिलके उनका स्किल और हुनर को देख के ऐसे प्रोडक्ट्स बनाए जो मार्केटेबल है। तो हमें अपना दिमाग नहीं चलाना है, जो एक्सपर्ट्स हैं उनको लेकर आइए, उनसे आप सलाह लीजिए कि हम ये का, जैसे एलोवेरा का मैं बता रही थी कहानी कि हमको क्या पता एलोवेरा, हमको मालूम है कि मैं एलोवेरा जूस यूज करती हूँ, शैम्पू यूज करती हूँ, लेकिन उसको कैसे बनाना है हमको थोड़ी आएगा। गेट द एक्सपर्ट्स, होल वर्ल्ड इज फुल ऑफ एक्सपर्ट्स। हाँ, अगर आपको पैसे लगानी है उनको कभी कभी फ्री में मिल जाता है, लेकिन हर बार हम फ्री क्यों करें, है ना, अपना बिजनेस है तो हम पूंजी लगाएंगे ना। तो आप CSR फंड लो या कुछ भी लो, लाइक जब हम अरुणिम में थे तो EIL ने हमें पेपर बैग फैक्ट्री, अब मुझे फैक्ट्री वैक्ट्री तो आता नहीं एज अ स्पेशल एजुकेटर, लेकिन इतना जुनून जरूर था कि भाई उस टाइम दिल्ली गवर्नमेंट ने पोल्यूशन कंट्रोल के चक्कर में सारे प्लास्टिक रातों रात बंद कर दिए, और उन्होंने बोला इतना 10,000 फाइन लगेगा, और मैं ये बात कर रही हूँ 2011 या 12 के टाइम की। तो हमने बोला अरे ये तो बहुत अच्छा मौका है, हम लोग पेपर बैग बनाते हैं। अब पेपर बैग हमारे पूरे डिसेबिलिटी सेक्टर में हर कोई पेपर बैग बनाता है, लेकिन एक एक पेपर बैग 100 रुपए का, 100 रुपए का पेपर बैग कौन दुकान वाला खरीदेगा, कौन सा किराना वाला वो बैग लेगा। तो ये तो मेरे लिए बहुत मुश्किल वाला प्रॉब्लम था। तो हमने सोचा कि भाई इसका कोई मशीन होगा जो पेपर डालो तो छोटे छोटे लिफाफे बन के आ जाए, क्योंकि हाथ से लिफाफा बनाना इज अ वेरी टीडियस जॉब। तो चांस की बात है कि पैकेजिंग की एक एग्जीबिशन चल रहा था इंडिया इंटरनेशनल इसमें प्रगति मैदान में, अब कितने सारे हमारे रिहैब हम में से, हम प्रगति मैदान जाते हैं जब भी ऐसे कोई इंडस्ट्री मेला होता है, कितनी जानकारी मिलती है आप पता भी नहीं लगा पाओगे। फूड इंडस्ट्री का मेला लगता है, आहार का लगता है, पैकेजिंग का लगता है, और वहां जाइए तो आंखें खुलती है। सूरज और इनको भी मैंने मशीन दिलाया था कि भाई कुछ कुछ चीजें आप छोटा वाला मशीन ले लो, उससे फास्ट वर्क कर सकते, बड़ा ऑर्डर आएगा तो कैसे करोगे। हर बार मैं बोलूंगी हैंडमेड, मेड बाय पर्सन्स विद डिसेबिलिटी हैंडमेड। अरे किसने कहा है कि हैंडमेड ही बोलना है, हम तो एंटरप्रेन्योरियल वेंचर में है ना, हमें तो पैसा कमाने से मतलब है। तो हमने EIL को प्रपोजल डाला, पैसा आया, मशीन भी आ गया, और उसके बाद उसमें अपने आप ही रिसोर्स पर्सन आ गए जिनको वो मशीन चलाना आता था। फ्यूचर ग्रुप को हम हर महीने 1,00,000 का बैग्स बेचते थे, तो जो लिफाफे होते हैं, और उसमें प्रिंट भी होता था वो मशीन में। तो ऐसे ऐसे चीजें अवेलेबल है, इट इज हाउ वी ओपन आवर माइंड टू टेक्नोलॉजी, टू यूज द यू नो रिसोर्सेस फ्रॉम आउटसाइड, मेक बिजनेस बिजनेस, डोंट क्रिएट बिजनेस एज अ सोशल वेलफेयर वर्क, यू नो वो अलग है, ये अलग है। रिहैब करिए जरूर, लेकिन जब जिस दिन आप वोकेशनल ट्रेनिंग की प्लान करते हो, ऐसा वोकेशनल ट्रेनिंग लीजिए जो मार्केट ओरिएंटेड है, जो मार्केट से कल को, जैसे राजू का था, उसको ब्लॉक प्रिंटिंग सिखाया और उल्टा आके हमें ही डांट दिया वो कि मैं ब्लॉक प्रिंटिंग से क्या करूंगा। तो इस तरह से
वो बच्चे बोलते नहीं है और वो भी आप भी डेवलपमेंटल डिसेबिलिटी से काम करते, तो राजू तो वो करताल पे चला जाता था, वो उसकी भाषा थी। तो हमें हर बच्चे ऐसे बोल अपने हक के लिए या अपने बोल नहीं पाएंगे, हमारे नीडर मेंबर खुद नहीं बोलते जो बोल सकते, तो हमसे खुद वो लड़ते नहीं है, मैं उनसे लड़ती कि भाई बोला क्यों नहीं, किसने मना किया है, हम राइट्स की बात कर रहे हैं, हाउ डू वी टीच राइट्स, नॉट बाय ओनली धरनास और फाइटिंग फॉर इट, इट इज हाउ यू वॉइस योर नीड्स, दैट इज ऑल्सो पॉसिबल नो। सो मेरे हिसाब से मेरे को लगता है कि हमें भी उस तरफ खड़ा होके सोचना चाहिए कि ये वायबल प्रपोजल है क्या, जो हम कर रहे हैं अपने फंडर के लिए और अपने एनजीओ का फंडिंग के लिए कर रहे हैं, या हम जिस इम्पैक्ट के लिए बैठे हैं और जिस मकसद के लिए बैठे हैं वो मकसद तक पहुंच रहा है कि नहीं। तो दैट्स हाउ आई वुड टर्म इट। एक पॉइंट और जोड़ना चाहूंगा, जैसे आपने सही कहा कि डेवलपमेंटल डिसेबिलिटीज खास करके जो मुझे चैलेंज आते हैं जब पेरेंट का, क्योंकि मैं बिहेवियर पार्ट को लेके, क्योंकि मैं साइकोलॉजी बैकग्राउंड से हूं तो मेरा बिहेवियर पार्ट पे ज्यादा रहता है, लेकिन जब पेरेंट क्वेश्चन करते हैं, ये आपने सही कहा कि वो बच्चे तो अपने राइट्स के लिए भी नहीं बोल पाते, उनको तो पता ही नहीं है कि ये क्या है, क्योंकि ये उनका एक अलग ही कंडीशन है और उनकी अलग ही एक दुनिया है, उनके लिए तो हम और पेरेंट ही मतलब हैं कि जितना हम अपने माइंड को लगा पाए, सोच पाए, उनके लिए रिसोर्स इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्लूजन ला पाए। और मैं मानता हूं कि हाँ, एक समय के बाद थेरेपी और रिहैबिलिटेशन सर्विसेज काम नहीं करती है, वहां पर आता है कि आपने एक हद तक उन्हें सेल्फ डिपेंडेंट बना दिया, आपने उनकी इंटरेस्ट आइडेंटिफाई कर लिया, अब आता है काम वोकेशनल ट्रेनिंग का, वही हो जाता है कि इंडिया जैसे डेवलपिंग कंट्री में जहाँ की इतनी बेरोजगारी है, गरीबी है, लो इनकम लेबर फोर्स भी है, तो वही चीज है कि वोकेशनल सेंटर्स और वोकेशनल ट्रेनिंग उस लेवल की नहीं जा पाती है। सबको लगता है वही चीजें कि आज से जो 20 साल 25 साल पहले जो चीजें चली आ रही थी, कागज का सामान हाथ से बना लो और ये लिफाफे और यही सब चीजें, म्यूजिक में तबला बजा लो, बस यही दो तीन चीजों के अराउंड रहता है। और अब पेरेंट भी इतने, जो मेरा अनुभव रहा है कि वो क्रिटिकल हो जाते हैं बच्चों को लेके और एक्सेप्टेंस को लेके, कि वो बच्चे के इंटरेस्ट को ऑब्जर्व नहीं कर पाते हैं शुरुआती दिनों में, कि हाँ मतलब कि मैंने पकड़ लिया कि ये इंटरेस्ट है और मैं इसमें इनकी ट्रेनिंग करवाऊंगा, ताकि आगे चल के जो एम्प्लॉयमेंट और जो सेल्फ एस्टीम होता है बच्चों में वो अच्छे तरीके से डेवलप हो पाए। ये भी एक चैलेंज मैंने अपने करियर में देखा, मतलब अपने जो जॉब वाले करियर में। आई मीन एज अ रिहैब पर्सन आई फुल्ली अप्रिशिएट व्हाट यू आर सेइंग एंड आई मीन रेजोनेट विद इट, क्योंकि हमने भी वही दौर से गुजरा है। लेकिन मैं ये मानती हूँ कि पर्सन विद डिसेबिलिटी चाहे माइल्ड मॉडरेट सीवियर हो, मैंने हर में एक हुनर देखा है, जितने भी सीवियर भी हैं मैंने उनको भी, जैसे आपको मैंने कहा जो राजू हैं जो बोल नहीं सकते लेकिन अपने वॉइस अपने इच्छा अनुसार अपनी जरूरतें बता पाते, प्रोवाइडेड हम उनको वो मौका दे पाए। हमने कैरियर काउंसलिंग भी किया जहाँ पे वो आके हमसे पूछते हैं कि भाई नहीं मैम वो दे वॉइस इट डिफरेंटली, अब उसको अगर हम समझ पाए, वो एक डिजिटल मार्केटिंग उनको मैंने YMCA में लगाया, एक सोशल मीडिया करना चाह रहे थे, एक एडिटिंग कर, मुझे तो समझ ही नहीं आया कि कहाँ से ये लोग कहाँ से ये करियर चुने हैं, नहीं हम टीवी में देखते हैं, जबकि वो मोबिलिटी भी नहीं था इनका खुद का, तो हमने वो भी पूछा कि भाई मेट्रो में जा सकते हैं, ये जाके दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ सकते हैं, तो बोले हाँ जा तो सकते हैं, हम ही नहीं छोड़ा इनको। तो कहीं ना कहीं अगर आप पूरे जर्नी को उनके साथ ले देखोगे तो वो फैमिली भी कभी कभी प्रोटेक्टिव नेचर में वो वंचित कर देती है। तो मेरा ये मानना है कि अगर हम उनको उनके पलपने के स्टेज और या उनको जिज्ञासा के स्टेज से भी उनको वंचित करें तो वो भी हमारा एक समस्या है, या हमें सोचना पड़ेगा कि वी नीड टू एक्सप्लोर दैट। So somewhere I think it is both ways, not just parents or us, we need to give them that opportunity. Puchne mein koi harz nahi hai. Aur I remember aise to bahut sare stories main bata sakti hu ki person mein bas apna experience share karunga. Ek main ek ID case the, persons with ID, aur wo mild the, to main unke parent ke counseling kar raha tha, parent ke, to unka kehna tha ki jo unka bachcha hai wo kapdon ko leke obsessive hai,
मतलब वो कपड़े कपड़े के ब्रांड्स और कपड़े को नए कपड़ा जहां भी देखता है वो उसको समेटने लगता है या उसको अट्रैक्ट करता है। तो मैंने कहा, उनसे बातचीत हुई अच्छी खासी, फिर मैंने उनको लास्टली कहा, जब लास्ट हो रहा था काउंसलिंग, तो मैंने कहा कि क्यों ना आप इनको ही इसमें वोकेशनल ट्रेनिंग दी जाए और कोई शॉप पे वो काम कर सकते हैं, कपड़े की दुकान पे काम कर सकते हैं। इन कपड़े से अगर रुचि है तो इसी को थोड़ा सा मैच्योर करके एक स्किल और एक एम्प्लॉयमेंट के तौर पे हम इसको ला सकते हैं, इस स्किल को। तो उन्होंने कहा कि मैंने ऐसे इस तरीके से नहीं सोचा था, मुझे लगा ये प्रॉब्लम है। बिल्कुल बिल्कुल, आप सही पकड़े हो, और आप देखोगे खुद ब खुद रास्ते अपने आप खुलने लग जाते हैं। कभी मतलब जरूरी नहीं है कि हम वी बिकम द एक्सपर्ट फॉर एवरीथिंग। देखिए हम एज ए स्पेशल एजुकेटर या काउंसलर हमने एक एक चीज सीखा है, लेकिन हम अपना दायरा कैसे बढ़ाते हैं। हम लोग के सेक्टर में हम लोग कितना न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, आप खुद देखिए कि कितने लोग हैं पेरेंट्स अवेयर कि हो क्या रहा है आसपास, और उसमें हम लोग अपने आप को कितना उस ढांचे में डालते हैं। रोज रोज कुछ ना कुछ नए स्कीम आते हैं या कुछ नया बिजनेस आइडियाज आता है या तरीके निकलते जाते हैं, लेकिन हम पेरेंट्स बहुत सारे हैं जो इन्वेस्ट करने के लिए भी रेडी होते हैं। सो देर आर लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज, आई थिंक इट्स हाउ वी यू नो ट्राई टू पुट बोथ टूगेदर एंड देन क्रिएट। रहा आज का टॉपिक का जो सोशल एंटरप्रेन्योरशिप है, सोशल सेक्टर, डिसेबिलिटी could also become one of the areas where one could venture out, and there are a lot of opportunities in this sector. And saying that, I think I would like to close. Agar koi aur sawal na ho to I would leave it to Aditya. And koi bhi agar hame contact karna chahe, maine number dala hai, email dala hai, most welcome. Hamara office Kalka ji mein hai, hum log mil sakte hain. Aur agar email ya Zoom, ab to Zoom bahut hum logon ko kareeb lekar aata hai. I'm happy to be any of the support. हमारे नीडर members पूरे इंडिया में हैं, बहुत सारे तरह तरह के businesses हैं उनके, तो अगर उस business में उन लोग experts हैं जो हम नहीं हैं, उनको वो वही सिखाते हैं, so they can also be you know helping many of our ventures. अगर कोई उस line में लेना चाहते हैं, हम तो इनफैक्ट बहुत लोगों को सलाह देते हैं कि आप स्पाइस बनाना चाहते हो तो आप हमारे घनश्याम जी से पूछिए, आप कपड़े के ट्रैक सूट्स बनाने हैं तो रंजीत से पूछिए। हमारे इतने सारे बिजनेसेस हैं कि दे आर ऑल एक्सपर्ट्स इन दैट, और आप बिलीव नहीं करोगे कि बहुत सारे लोगों का बड़े बड़े नामी इंटरनेशनल वाले उनसे कपड़े बना के लाखों में बेचते हैं। हाँ ये बात जरूर है कि उनको उतना आमदनी नहीं होता जितना कि वो बाहर वाले उसको ले जाके बेचते हैं। तो हुनर की कोई कमी नहीं है, हमें उसको परखना है और उसे बढ़ावा देना है और अपॉर्चुनिटी दिलवाना है। सो दैट इज वेयर वी आर टुडे। सो आई जॉइन विथ माय कलीग मोइन हु इज आल्सो हियर, एंड सो थैंक यू सूरज, मोइन एंड आदित्य एंड द होल कॉलेज फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी। आई थिंक राजेंद्रन माय पार्टनर, एलएलपी पार्टनर एंड माय लाइफ पार्टनर, ही इज आल्सो देयर। सो ऑल ऑफ अस हैव been striving to do small steps. I wouldn't claim that we have done enough because we are just putting the first step in the entrepreneurial space. Hum log bolte hain business landscape ko change karna hai and getting the entrepreneurs out there, kyunki invisible ko visible banana hai. I have to share with you this ki hamare sirf humne chota sa ek dipstick kiya tha, 24 of our entrepreneurs of NIDA members, उन्होंने 250 लोगों को नौकरी दी है और उसमें से 33 लोग आर पीपल विद डिसेबिलिटीज। अगर मैं कंट्री में जितने लोन लिए हैं, NHFDC ने लोन दिया है या किसी को भी मैं देखूं, तो कम से कम भी लूं तो 1,00,000 लोग होंगे जो लोग नौकरी दिए होंगे और GST भर रहे होंगे, टैक्स भी भर रहे होंगे, तो क्यों हम दिखते नहीं है? तो ये सवाल मेरे ऊपर हमेशा रहता है, रोज मैं ये सवाल पूछती हूँ और उससे लड़ती हूँ कि क्यों हमारे लोग जो बिजनेस कर रहे हैं वो बाहर नहीं दिखते हैं। तो हमारा प्रयास है आप लोगों के साथ, प्लीज जॉइन मी इन दिस स्मॉल मूवमेंट कि सबको बाहर ला के दिखाइए, वेदर हाउ एवर यू कैन सपोर्ट, इट विल बी अ रियल प्लेजर टू गेट योर कॉलेज टू वर्क विद यू विद अस एंड द रिसर्चर्स, ग्रेट माइंड्स। थैंक यू सो मच, थैंक यू आदित्य।
With this, we come to the end of this enlightening session about social entrepreneurship, what it means, and how disabled folks can be at its forefront. I would like to express a heartfelt gratitude to Ms. Silakam Rajendran and Mr. Suraj P.A. for educating us with the matter with such grace and enthusiasm. We're also grateful to Indian Sign Language interpreters, Ms. Preeti and Mr. Arun, for helping us make the session more accessible. Lastly, we're thankful to... Thank Arun and Preeti for being supportive to me. It was a pleasure meeting Arun also after such a long time. Yes. Lastly, we're thankful to the NCP EDP for bringing us all together and to everyone who took their time to spend this evening with us. Hoping to see you all soon. Thank you and good night. Thank you.